हाय गाइस, आप सब कैसे हैं। तो आप देख रहे होंगे जैसे कि आज मेरे हाथ में है ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन। तो इसका नाम है कुका। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है कफ़ वाली और ठीक नहीं हो रही है तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन है, बहुत अच्छी है ये। कोका नाम से आती है, आपको इजीली मिल जाएगी। और इसको सिर्फ क्या करना है, आपके इसको 15-15 ड्रॉप्स लेने हैं एज मेंशन ऑन द बॉटल। 15 ड्रॉप्स आपको गुनगुने पानी में लेकर मिक्स करके पीना है। आप 2-3 बार पी लीजिए, आपकी ये खांसी को इतना फ़र्क पड़ेगा, आप ट्राई करके देखिए। और एक और टिप, अगर आपकी खांसी बहुत ज़्यादा तंग हो गए हो तो आप क्या करें, गुनगुने पानी में हल्दी डाल लें और उसको मिक्स करके पी लें। और मेक श्योर करें कि वो आपके ना गले में थोड़ा मतलब लगे हल्दी पानी, तो उससे उससे भी बहुत रिलीफ मिलता है। तो आप ये दोनों एक बार ट्राई करके देखिए आप, और इस वीडियो को फिर आके लाइक ज़रूर करके जाइएगा।